हाँ डाल दे। सतरा बॉक्स बना देंगे सर। अब नजदीक से बेरिंग दिखा। बेरिंग देखो। अब इसका ग्रीस निकालेगा पूरा। ये देखो ग्रीस का हालत। अब इसको हवा मार के सफा करें। अब देख सकते हैं बेरिंग कितना मस्त तरीके से एकदम साफ हो गया। आप देख सकते हैं एकदम नया हो गया बेरिंग। तो बेरिंग इसी तरह साफ करना चाहिए जिससे बेरिंग का लाइफ बना रहता है। अब आप देखिए बेरिंग देख सकते हैं कितना क्लीन दिख रहा है। अब हम इसमें ये लाल जेली ग्रीस भरेंगे, जो देखिए ऐसा लाल एकदम रहता है। देख सकते हैं ग्रीस भर चुका है, लाल ग्रीस जेली। इसी तरह अब हम इस बेरिंग में भी ग्रीस भरेंगे। देख सकते हैं पूरा खोल दिया। ग्रीस भर के हो गया है। अभी इसको पैकिंग लगाएंगे। पैकिंग लेंगे, वो नहीं लगेगा पूरी। ये ऐसे ही साइड का ग्रीस साफ कर लेते हैं। और हम इसको पॉलिश पेपर से घसेंगे। इसको घसने से क्या होता है, ब्रेक एकदम अच्छा लगता है, एकदम मस्त ब्रेक लगेगा। देख सकते हैं हमने इसको भी घस लिया है। ये लाइनर भी साफ करके हमने रख लिया है, देख सकते हैं घस लिया है। ये इसका हमने ये इसका ड्रम रबड़ है जो ख़राब नहीं है, लेकिन इसके अंदर प्ले आ जाता है। ये इसका स्पॉकेट है जो ऐसा ऐसा हिलता है। ये इसका स्पॉकेट है जो इसमें ऐसा प्ले आता है, ऐसा हिलना नहीं चाहिए। तो इसके लिए हम इसमें पैकिंग मार रहे हैं। ये इसका रबड़ है, ये रबड़ ऐसा बैठेगा। ये स्पॉकेट इसमें टाइट बैठना चाहिए। आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा भी प्ले नहीं है, थोड़ा सा भी प्ले नहीं है, तो ये इसी प्रकार से रहना चाहिए। अब हम इसको टायर में फिट गाड़ी में लगाएंगे टायर और इसको लगा ले।
कस्टमर को भेजने का है क्या? हाँ इसको टायर खोल के फिटिंग करके दिखा रहे नट भी बताओ उसको भाई। 30 का नट है 30 क्या? अच्छा यूनिवर्सल अरे रुक जाओ कौन से ग्रीस करना पड़ेगा ना क्या? ग्रीस करना अरे भाई बराबर है। तो प्रॉब्लम हो रहा है मैं बहुत डाउन हो रहा है ठीक है मैं एक्सपायरी हो गया। कितना साल हो गया पहले 2-3 साल हो गया। 3 साल हो गया ना फिर ठीक 22 में वाला था 25 खत्म हो गया हेलो नहीं इधर तेरे को दिया था फिर अबे वो भेजने के लिए कितना एमबी लगेगा? अरे भाई हम लोग फाइली वाले हैं फ्री का यूज़ करने का। वाईफाई है हमारे पास। गिराए कि नहीं तो क्या काटेगा? क्या काटेगा? सही बात है। चलो ब्रेक पाना है क्या 1 किलो के लिए 10 किलो का काटेगा। 1 किलो भी गियर आते पाव किलो ब्रेक पाना तो उसके लिए भाई अक्खा बकरा वेस्ट हो जाएगा अपना। कर भाई कर बस क्या किया अभी? क्या कौशल लोग ब्लॉग नहीं बनाता है फिर सीधा गैरेज का नाम है कौशल गैरेज अमित गैरेज अमित गैरेज ऑटो गैरेज। देख सकते हैं हमारे सब्सक्राइबर भी आए हैं। और भाई कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, बहुत बड़ा फैन हूँ मैं आपका। खाली आधा घंटा ही हुआ है, सब खोल के वगैरह सब साफ सफाई करके हो गया है। अजून काय बोलायचे रे? देख क्या लंबे से किधर बताऊँ? तो भाई लोग मैं आया हूँ कल्याण से तो गाड़ी सर्विसिंग के लिए। अमित गैरेज किधर है? बोर्ड किधर है? बोर्ड दिखा दे, बोर्ड दिखा दे।